खांसते खांसते बुरा हाल हो गया है, बहुत परेशान हो गए हैं। और पुरानी खांसी, खांसते खांसते आंखों में से पानी निकल जाता है, बहुत तड़पते हैं, तकलीफ बहुत होती है। कोई बहुत दवाई यूज कर ली, दवाई का लाभ नहीं मिल रहा है, परेशान हो गए। बहुत बुरी खांसी हो रही है, खाली खांसी हो रही है कि महीनों महीनों खांसी जाती नहीं है। आपने करना क्या है, 25 ग्राम फिटकरी लेनी है। जी हाँ, फिटकरी लेनी है और उसको भूनना है। उसको आपने तवे पर भून लेना है, ठीक है। उसको आप भून लोगे, भूनने के बाद में आपने 50 ग्राम कुंजा मिश्री लेनी है, उसका बारीक पाउडर बना ले। दोनों का पाउडर बनाकर आधा आधा ग्राम दिन में 2 बार सुबह शाम इसको पानी से इस्तेमाल करो। इंशाल्लाह 4 से 5 दिन में खांसी बिल्कुल गायब।